हाय दोस्त, आज ये लेके आया हूँ प्लम्बिंग का वीडियो। हर मटेरियल्स का नेम कोशिश करता हूँ सभी मटेरियल्स का इमेज और नेम बताने का, तो जो झूठ पर ठीक है। यह है UPVC का फिटिंग्स है, ठीक है। नाम देखते हो, नीचे साइज भी दे रहा है, कुछ साइज दे रहा है। नहीं तो जो साइज पता नहीं आपको मुझे कमेंट करके बोलिए, मैं बता दूंगा। ये UPVC का है, ब्रश एल्बो है, ब्रश एमटी है, ठीक है। यह है टैंग निपल है, इसको प्लास्टिक ब्रश भी बोलता है। GI में इसका नाम है हेड ब्लग, 1 इंची में आता है, ठीक है। यह 45 डिग्री है, यह ब्रश टी, ब्रश एमटी है, ठीक है। कपलिंग इसको बोलता है, यह CPVC हॉट वाटर के लिए होता है, ठीक है। इसको यूनियन बोलता है, इसको रेडुएसर बोलता है, ये इसको रेडुएसर बुश बोलता है, ठीक है। हर तरह का UPVC का CPVC का लेके आया हूँ, ठीक है। देख लीजिए, जो झूठ पड़ेगा उसको कमेंट में बताएगा, मैं ज़रूर लेके आऊँगा, ठीक है। ये बैंड है, एक पाइप से दूसरा पाइप जो ओवर होता है इसको बोलता है फुट वाल्व। इसको बोलता है स्टॉप कॉक, CP स्टॉप कॉक, काउंसिल में लगता है। ये काउंसिल का हर तरह का मटेरियल्स है, ठीक है। एंगल वाल्व बोलता है, सिंक का भी है। ये है मिक्सचर है, सिंक मिक्सचर है, हॉट वाटर है और कोल्ड वाटर भी है, ठीक है। सिंक कॉक है, सिंक बीप कॉक भी तरह ही है, ठीक है। यह है वॉल मिक्सचर, जो टॉयलेट में लगता है, वॉल मिक्सचर। ये 3-1 बीप कॉक है, हैंडसार भी लगता है इसके साथ। यह है पिलर कॉक, बेसिन में लगता है, ठीक है। देख लीजिए, यह है एल्बो किस तरह लगा हुआ है कटिंग के बाद। यह टी कहाँ पे लगता है, 2 पाइप से 1 पाइप बीच में निकालने के लिए टी लगता है, ठीक है। रेडुएसर दोनों पाइप को एक साथ जोड़ने के लिए, इसको बोलता है एल्बो। इस एल्बो 45 डिग्री, जो 90 डिग्री से कम ज़्यादा हो सकता है। इसको बोलता है थ्रेड MTA सॉकेट, FTA सॉकेट थ्रेड। ब्रश एल्बो जो बीप को लगता है, और मिक्सचर भी लगता है इसके साथ। ये है ब्रश टी, जो दोनों पाइप के बीच में एक बीप कॉल लगाना है, उसमें ब्रश टी है। ये रेडोजर है, जो 1 इंची पाइप है उसमें 3 पोर्ट निकालने के लिए ये होता है। ये है निपल, क्या बोलते हैं, एक्सटेंशन निपल।